पूरी दुनिया के लोग मुझे घुंघरू वाला इसलिए कहते हैं कि सब घुंघरू पैरों से बजाते हैं या हाथों से बजाते हैं। वर्ड्स ऑफ गिनीज बुक में इसलिए नाम दर्ज है मेरा कि मैं गले के अंदर से एक घुंघरू से लेकर 84 घुंघरू की आवाज बजाता हूं। पेश कर रहा हूं मुलायम फरमाएं। तुझे चांद के बहाने देखूं तो छत पे आ जा गोरिया। इस पे जो घुंघरू बजे थे वो मुलायम फरमाएं। क्लासिकल जानते हैं या जानती हैं, देखिए कभी कभी घुंघरू को ऐसे करना होता है। देखिए घुंघरू नहीं है लेकिन है। कैसे? ये घुंघरू की आवाज थी। अब देख लीजिए, ठाड़े रहियो बाके यार। मीना जी ने जो डांस किया था वो कौन से घुंघरू थे? जरा समाज फरमाए।